शायद ही आपको करबला का वाक़ पता होगा अगर आप शिया ना हो क्योंकि ये मस्जिदों के अंदर बहुत ही कम बयान किया जाता है तो चलो आज आपको करबला का वाक्य बताओ कि करबला में आखिर हुआ क्या था वो भी शॉर्ट और सिंपल तरीके से ये बात तो हम सब जानते हैं कि दस मुहर्रम को हजरत हुसैन आल बैत को शहीद किया गया लेकिन इतना बड़ा जनिसाइड इतना बड़ा मर्डर करने के पीछे कुछ ना कुछ तो तारीख़ होगी हिस्ट्री होगी तो चलो पहले उसको जानते हैं फिर इस वाक्य के ऊपर आते हैं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा इस वाक्य के अंदर इन तमाम कैरेक्टर का जिक्र आने वाला है तो गौर से सुनिए इन तमाम का किरदार और इन तमाम का रोल आपके सामने डिस्क्लोज होने वाला है सबसे पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हम सुन लेते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नबूवत की खिलाफत तीस साल तक के रहेगी दो साल अबू बकर के दस साल हजरत उमर के बारह साल हजरत उस्मान के और छह साल हजरत अली के ये हो गए पूरे तीस साल जिसे हम खिलाफत राशिदा कहते हैं वाक्य शुरू करने से पहले आपको बता दूँ कि अरब लोग जो इस्लाम से पहले थे उनका मिजाज ऐसा था कि बात बात पे लड़ते बदला लेते कत्लों की ताल करते छोटी सी छोटी बात के ऊपर ख़ानदान के ख़ानदान लड़ाई में लग जाते यहाँ तक कि उसका बदला ना ले ले तो ये बात आप याद रखिए आगे तक के आपको काम आएगी अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में दो साल हजरत अबूबा के गए दस साल हजरत उमर के गए जब हजरत उमर का ज़माना था हज़रत उमर ने बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंड किया और जगह जगह पर अपने गवर्नर रख दिए शाम के अंदर हजरत अमीर मुआविया को गवर्नर बनाया ये याद रखना आगे चल के आपको काम आएगा अब हज़रत उस्मान के ज़माने में हजरत माविया अपने काम में लगे हैं अपनी जगह पर हज़रत अली अपनी जगह पर अपने काम में लगे हैं उसके बाद होता है ये कि हज़रत उस्मान को शहीद कर दिया जाता है और ख़लीफ़ा बना दिए जाते हैं हज़रत अली रजी अल्लाह तआला तन हज़रत अली ने ख़िलाफ़त संभाली और तमाम गवर्नर को ख़त लिखा कि अब मैं खलीफ़ा हूँ मेरे हाथ पर बैत की जाए अब आपको याद है अरबों का मिजाज जो कि इस्लाम से पहले था बदला लेने का किसास लेने का तो हज़रत मुआविया ने कहा जो कि शाम के अंदर गवर्नर थे कि हम उस वक्त तक बैत नहीं करेंगे जब तक कि आप कातिल उस्मान का बदला ना ले लें किसाँस ना ले लें हज़रत अली ने कहा ठीक है लेकिन पहले मेरे हाथ पे बैत कर लो उसके बाद में हम कुरान और हदीस को सामने रख के फ़ैसला करेंगे तो इन दो राय की वजह से मुसलमानों के अंदर इख्तलाफ़ शुरू हुए आपस में जंग भी हुई उसके बाद में हज़रत अली मक्का मदीना को छोड़ के कोफा की तरफ़ चले गए फिर वहाँ से दारुल हुकूमत को संभाला और वहाँ पर उनको शहीद कर दिया गया। हज़रत अली की शहादत के बाद में हज़रत हसन ने खिलाफत संभाली लेकिन उन्होंने जल्दी अमीर माविया के साथ में सुलह कर ली अब खलीफा बन गए हैं अमीर माविया रजी अल्लाह तू ये भी चूंकि एक सहाबी थे इन्होंने अच्छी तरीके से हुकूमत संभाली और उस वक्त में बहुत सारे साहबा ने इनके हाथ पर बैत नहीं की लेकिन इन्होंने किसी को ज़बरदस्ती नहीं किया ज़ोर नहीं किया कि मुझसे बैत करो बल्कि अपने हाल पर छोड़ दिया और अपने काम में लगे रहे फिर उन्होंने एक ऐसा काम किया जिसको बहुत सारे साहबा ने पसंद नहीं किया ख़ास तौर से मदीना और मक्का वालों ने इसे पसंद नहीं किया वो ये था कि उन्होंने अपने बेटे यजीद को ख़लीफ़ा बना दिया तो मदीना में रहने वाले साहबी ने हज़रत आमिर माविया को कहा कि ये तरीक़ा जो आपने किया ये कैसा और किसरा का तरीका है कि अपने बाद अपने फैमिली मेंबर को खलीफ़ा बना दे हमारे पास तो तीन तीन एग्जांपल मौजूद है उसमें से आप कोई भी कर सकते हैं जैसे कि नबी अलैहि वसल्लम ने किया कि अपने बाद किसी को खलीफा नहीं बनाया तो आप भी ऐसे ही दुनिया से चले जाओ उसके बाद में जो होगा पब्लिक देख लेगी या तो फिर हज़रत अबू बकर ने जो तरीक़ा किया आप वो तरीक़ा करो कि हज़रत अबू बकर ने हज़रत उमर को खलीफ़ा बनाया जो कि उनके फैमिली से नहीं थे तो आप भी एक ऐसे शख्स को बना दो जो आपके फैमिली से ना हो अगर ये दोनों तरीक़ा आपको नहीं जमता है तो तीसरा तरीका आप देखो कि जो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने किया कि हज़रत उमर ने एक कमेटी बना दी कि मेरे इंतकाल के बाद में ये कमेटी फ़ैसला करेगी कि इसके बाद में खलीफा कौन होगा तो आप भी एक ऐसी कमेटी बना दो जो कमेटी फ़ैसला करेगी उसको लोग मान लेंगे लेकिन अभी माविया रजी अल्लाह तूने इन तीनों तरीक़ों को इख्तियार नहीं किया बल्कि अपने बेटे को खलीफा बना दिया और उसके बाद में हज़रत अमीर माविया रजी अल्लाह तनों का इंतकाल हो गया अब यजीद उसने जबरदस्ती करना शुरू किया पर के मेरे हाथ पर बैत करो जो बैत नहीं करेगा हम उसके साथ में जंग करेंगे अब हजरत हसन रजी अल्लाह रजिया का तो इंतकाल हो चुका था यजीद ने जैसे ही खिलाफत संभाली तो बहुत सारे साहबा ने उसकी खिलाफत को मानने से इनकार कर दिया जिनमें से एक थे हजरत हुसैन रजी अल्लाह तनू जब हजरत हुसैन ने देखा कि बहुत जोर आ रहा है जबरदस्ती करेंगे ये लोग मेरे ऊपर के

आपका ताउन करेंगे आपकी मदद करेंगे बस आप कोफा आ जाओ और इन्होंने हज़रत हुसैन के पास में रमज़ान के महीने के अंदर बहुत सारे कासिद भी भेजे कि आप कोफ़ा आ जाइए हम आपकी मदद करेंगे तो अब उस ज़माने के अंदर वीडियो कॉल वगैरह न्यूज़ वगैरह तो इतनी थी नहीं तो हज़रत हुसैन रज़ी रजील्ल्लु तन ने बात को चेक करने के लिए क्या ये लोग वाकई में मदद करने की बात कर रहे हैं या फिर ऐसे ही मुझे झूठ बोल रहे हैं ये चेक करने के लिए हज़रत हुसैन रजी अल्ल तन ने अपने चच्ज़ाद भाई मुस्लिम बिन अकील को वहाँ पर भेजा कि जाओ आप पहले चेक करो और मेरे हाथ पर लोगों से बैत करो अगर सब कुछ ठीक होगा उसके बाद में हम यहाँ से निकलेंगे कोफ़ा के लिए और वहाँ पर उस वक्त गवर्नर थे एक सहाबिया रसूल जिनका नाम था नौमान बिन बशीर रज़ी अल्लाह तन तो उस वक्त जो कुछ हो रहा था एकदम सिंपल तरीके से हो रहा था तो हज़रत नौमान रज़ी अल्लाह तन ने इन्हें कुछ नहीं कहा और मुस्लिम अकील ने भी हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तनों को वहाँ पर ग्रीन लाइट दे दी कि यहाँ का मामला सब अच्छा है सेफ है आप यहाँ पर आ सकते हैं। अब हुसैन रजी अल्लाह तन को जब ग्रीन लाइट मिली और पता चला कि वहाँ के लोग सच कह रहे तो अपनी फैमिली के साथ में मक्का से निकल गए तारीख़ थी कुछ सात हज़ा। जैसे ही मक्का से निकले थोड़े रास्ते पर पहुँचे तो किसी ने यजीद को ख़बर पहुँचा दी जो कि उस वक्त खलीफा बन के बैठा हुआ था शाम के अंदर कि हज़रत हुसैन मक्का से कोफा की तरफ निकल गए हैं बगावत के लिए और उन्होंने पहले ही मुस्लिम बिन अकील को भेज दिया है खिलाफत के लिए बैद करने के लिए उनके नाम से और आपके गवर्नर नौमान ने भी यहाँ पर कुछ नहीं कहा तो जैसे ही यजीद को ख़बर मिली उसने सबसे पहले जो कोफा के गवर्नर थे नौमान बिन बशीर रजी अल्लाह तनों उनको वहाँ से हटा दिया और इब्ने जियाद को वहाँ का गवर्नर बना दिया अब ये इब्ने जियाद बहुत ही जालिम आदमी था जैसे ही उसने गवर्नर की पोस्ट संभाली सबसे पहले ऐलान किया कि पकड़ के लाओ उन लोगों को जो लोग मुस्लिम नक़िल के हाथ में बैत कर रहे थे अब जिन लोगों ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तन को ख़त लिखा था मदद के वादे किए थे इब्न जियाद की सख्ती की वजह से लोग इधर उधर भागने लगे और इबन जियाद ने मुस्लिम अकील को पकड़ के कत्ल कर दिया अब ये खबर हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तन को रास्ते के अंदर मिली जबकि वो मक्का से बाहर आ चुके थे। तो लोगों ने मशवरा दिया कि चलो यहां से ही वापस चले जाते हैं आपको याद है शुरू में मैंने कहा था कि ये बात याद रखना कि अरबों का मिजाज बदला लेने का किसास लेने का जैसे ही लोगों ने मशवरा दिया कि हम यहाँ से चले जाते हैं तो मुस्लिम बिन अकील के जो औलाद थी उन्होंने कहा कि हमारे बाप के किताल का क्या हमारे बाप के मजर का क्या उनका बदला कौन लेगा तो हज़रत हुसैन ने भी कहा कि हाँ मेरी वजह से मुस्लिम बिन अकील वहाँ तक के गए और अपनी जान को ख़ते में डाला और यहाँ तक कि उनको शहीद कर दिया गया अब मैं यहाँ से पीछे चला जाऊँ तो अच्छी बात नहीं है मुझे वहाँ जा उनसे बात करनी होगी अब अपने सफ़र को थोड़ा और आगे किया तो फिर एक और ख़बर मिली कि जो कासिद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तन कोफा में भेजा था जिनका नाम था अब्दुल्लाईबिन कैन उनको भी कत्ल कर दिया गया है अब यहाँ से ये बात तो साफ हो गई कि ये लोग सुलह के लिए तैयार नहीं है क्योंकि दो बड़े लोगों को मार दिया गया था एक तो है मुस्लिम बिन अकील जिन्हें हज़रत हुसैन ने बैत के लिए भेजा था और एक कासिद को जो भेजा था अब्दुल्लाईन कैन को उन्हें भी कत्ल कर दिया गया अब रास्ते के अंदर बहुत सारे लोग हजरत हुसैन के साथ में जमा हो गए थे तो यहाँ पर यह ख़बर सुनने के बाद में उन्होंने कहा कि जिन लोगों को अलग होना है अलग हो जाओ क्योंकि ये सफ़र ख़तरनाक होने वाला है तो बहुत सारे लोग अलग हो गए जो मक्का से आपके साथ में निकले थे यानी कि उनके घर वाले वही आपके साथ में चले तकरीबन आधा रास्ता तय कर चुके थे तो बिन यजीद अपने एक हज़ार के लश्कर को लेकर हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला तुके के पास में आ गया तो हज़रत हुसैन ने कहा कि मैं ऐसे ही नहीं जा रहा हूँ बल्कि बहुत सारे ख़त मेरे पास आए हैं मुझे बुलाया गया है इसी वजह से मैं वहाँ पर जा रहा हूँ तो हर बिन यज़ीद ने कहा कि हमें कुछ पता नहीं हमें तो ऑर्डर मिला है कि आपको कूफा तक के इब्ने ज़्याद के पास में पहुँचा दिया जाए तो हज़रत हुसैन ने कहा ठीक है हमें वापस जाने दो मक्का तो बिन यजीद ने कहा कि हम नहीं कर सकते जब तक के ऊपर से ऑर्डर ना आ जाए एक काम करो हम दोनों साथ में चलते हैं जब तक के दूसरा कोई ऑर्डर आ जाएगा हम उसके बाद में देखेंगे अब चलते चलते ये लोग तकरीबन दो महरम को करबला के मैदान में पहुँचे यहाँ पर इबन ज़ियाद का एक ऑर्डर आता है कि इन तमाम को घेर लिया जाए इस मैदान के अंदर इनका खाना पीना बंद कर दिया जाए और तीन मुहरम को उमर बिन साद दूसरे चार हज़ार के लश्कर को लेकर करबला के मैदान में आ गया तो हज़रत हुसैन रजी अल्लाह तू ने इसके सामने तीन ऑप्शन रखे या तो हमें मक्का वापस जाने दो या तो फिर हमें शाम जाने दो यजीद के पास में हम लोग बैठ के बात कर लेंगे या तो फिर कोई भी इस्लामिक बॉर्डर पर हमें छोड़ दो वहाँ पर हम देख लेंगे कैसा क्या होगा तो उमर बिन साद ने यह बात इबन जियाद के पास में पहुँचाई ताकि ऊपर से ऑर्डर मिले कि क्या करना है लेकिन ऑर्डर आया कि या तो आपको यहाँ तक के आना है इब्ने जियाद के पास में या तो फिर हमसे मुकाबला करना है तो हज़रत हुसैन ने कहा उससे अच्छा है तो मुकाबला करके हम मरेंगे लेकिन एक रात मुझे दे दो ताकि मैं अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लूँ और जो कुछ भी वसीयत करना है मैं वसीयत कर लूँ तो इस बात पर वो लोग राज़ी हो गए और दस महरम को फिर मुकाबला शुरू हुआ हज़रत हुसैन ने यहाँ तक के कहा कि ये लोग मेरे खून के प्यासे हैं आप लोगों को जाना है तो आप लोग चले जाओ लेकिन कुर्बान जाओ वाले बैत के ऊपर कोई भी जाने के लिए तैयार ना हुआ बल्कि सब ने कहा कि हम लड़ेंगे और हर एक ने बहुत ही बहादुरी से मुकाबला किया इतने बड़े लश्कर के सामने हर एक ने हिम्मत से लड़ाई की आखिरकार उन्हें शहीद कर दिया गया इन लोगों ने तो शहादत का मरतबा पा लिया लेकिन जिन लोगों ने आप अलैहि वसल्लम के नवासे के साथ में ये हालत की ना नबूत का ख्याल किया ना आले बैत का ख्याल किया ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चीते का ख्याल किया ना जन्नत के शहजादे का ख्याल किया और दस महरम को जितने भी लोग आपके साथ में आए थे तमाम को शहीद कर दिया गया सिवाय ज़ैन आबिदीन। तो ये था आपके सामने करबला का कर दर्द भरा वाक़ अल्लाह ताला ज़ालिमों के जुल्म की ज़रूर सज़ा देने वाला है